हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका बंदर व्लॉगर जीजू और आज के व्लॉग में है स्पेशल गेस्ट मेरी साली जी। अरे जीजू, आप भी ना सबके सामने मुझे व्लॉग में खींच लिया। जीजू, मुझे तो ये बड़े बड़े खीरे ज्यादा पसंद है। ओए बंदर, रोज रोज यहाँ नौटंकी करके सब्जी खराब करता है। अरे दोस्ता, आज भी कंटेंट के चक्कर में मार पड़ रहे हैं। लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो वरना जीजू साली दोनों का केला बच जाएगा।